हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक बहुत ही डिफरेंट होने वाला है, बट ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, सर्दियां आ चुकी हैं और अगर आप भी परेशान हैं अपने बच्चे को लेकर के कि उसको सर्दी जुकाम और बहुत ही जल्दी फीवर हो जाता है, उसकी इम्यूनिटी बहुत ही ज़्यादा लो है, तो आप ऐसा क्या कर सकते हैं कि आपका बच्चा बहुत ही जल्दी ठीक हो जाए। और अगर कोल्ड होने वाला है तो आप उसे कैसे बचा सकते हैं। तो आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी। जो मैं आपको 4 होम रेमेडीज़ बताऊंगी वो मैं बहुत ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ अपने बेबी के ऊपर, जिसका 100% रिज़ल्ट मुझे मिलता है। तो मैं वही आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो पहली होम रेमेडी है वो ये है कि आपके किचन में जायफल तो होगा ही और सरसों का तेल भी होगा। तो आपको क्या करना है, जायफल का पाउडर लेना है। मैं क्या करती हूँ, मैं इस समय शिप में हूँ, मेरे पास कोई भी सिलबट्टा या फिर कुछ ऐसा नहीं है, तो मैं अपने पास एक ग्रेटर रखती हूँ जिससे कि मैं जायफल को आराम से ग्रेट कर सकती हूँ। और सरसों का तेल, दोनों को मिक्स करना है। बहुत थोड़ी ही क्वांटिटी में लेना है क्योंकि जायफल की जो तासीर होती है वो गर्म होती है। तो हमें क्या करना है, थोड़ा सा पाउडर ग्रेट करना है और उसमें सरसों का ऑयल मिक्स करके अपने बच्चे की छाती में, पंजों में, हथेली में, पीठ में बच्चों को सोते समय लगा देना है। और याद रखें कि ये लगाने के बाद बच्चों को एसी या ठंड हवा से बचा के रखना है। तो आप बच्चों को सोते टाइम ही बच्चे के तेल लगाएं और उसे अच्छे से उड़ाकर सुला दें। तो आप देखेंगे इसका मैजिक, आपको रातों रात आपके बच्चे को आराम मिल जाएगा और वो सुबह हंसते खेलते उठेगा। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं दूसरे होम रेमेडी की। तो उसमें हमें क्या चाहिए, गार्लिक यानी लहसुन और सरसों का तेल। गार्लिक बहुत इजीली आपके किचन में मिल जाएगा और ये बहुत ही अच्छा होता है सर्दी जुकाम होने से पहले बचाने के लिए। मतलब फ्रेंड्स, अगर आपको लग रहा है कि आपके बच्चे को सर्दी जुकाम होने वाला है तो आपको क्या करना है, लहसुन लेना है, उसको महीन महीन काट के चॉप कर लेना है और सरसों के तेल में उसे पका देना है। मतलब कि उसे जला लेना है। जब वो जल जाएगा, पक जाएगा, तो उसे छान लीजिए। नहीं भी छानेंगे तो भी चलेगा। और इस ऑयल को एक कंटेनर में भर के आप रख लीजिए। सुबह जब बच्चे की आप मालिश करते हैं तो इसी ऑयल से आपको अपने बच्चे की मालिश करनी है। तो आपके बच्चे को 100% जुकाम सर्दी होगा ही नहीं और आपका बच्चा हेल्दी रहेगा। फ्रेंड्स, ये तो हो गई सर्दी और जुकाम की बात। अब बात करते हैं, अगर आपके बच्चे को खांसी हो गई हो तो आप क्या करेंगे। तो आपको बहुत इजी है, कुछ नहीं करना है। उसमें भी आपको अपने किचन में जाना है, जिंजर यानी कि अदरक लेना है और शहद लेना है, हनी लेना है। जिंजर को आपको थोड़ा सा ग्रेट करना है, उसी ग्रेटर से आपको ग्रेट करना है। 2 से 3 बूंद आपको उसका रसा निकालना है। 1 स्पून पे रसा निकालने के बाद, मतलब उसका रस निकालने के बाद उसमें हनी मिला देना है। बच्चों को हनी का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो अगर आपको कभी भी कोई कड़वी चीज़ पिलानी हो ना, तो बच्चों को हनी के साथ ज़रूर दीजिएगा। तो आपको क्या करना है, 2 से 3 बूंद अदरक का जूस लेना है और उसमें थोड़ा सा हनी मिला लेना है। अगर आप इसको थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर गर्म नहीं कर सकते हैं कोई बात नहीं, आपको बस उसे मिक्स करना है अच्छे से और बच्चे को 2 से 3 बार दिन में चटा देना है। इससे आपके बच्चे की खांसी रातों रात उड़ जाएगी। फ्रेंड्स, कितने इम्पॉर्टेंट और एकदम इजी होम रेमेडी बच्चों को ठीक करने के लिए। तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको एक लाइक कर दीजिए। बात करते हैं चौथे होम रेमेडी की कि मैं अपने बच्चे को सर्दी जुकाम में कैसे ठीक करती हूँ। अगर मेरे बच्चे को जुकाम हो गया है तो मैं क्या करती हूँ, बस मेरा बेस्ट होममेड विक्स जो कि मैं अपने बच्चे पे हमेशा यूज़ करती हूँ। जब से मेरा बेबी बॉर्न हुआ है मैंने हमेशा उसको अपना होममेड विक्स ही बनाया है, जो कि मैंने अपने चैनल पे वीडियो डाला है। अगर आपने उसको चेकआउट नहीं किया है तो मैं उसकी लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चेक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये विक्स बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव। फ्रेंड्स, आज तक मैंने अपने बेबी के ऊपर बाहर का मार्केट का विक्स यूज़ नहीं किया है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि इस विक्स को आप ज़रूर एक बार यूज़ करिएगा, आपको भी ये बहुत पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको प्लीज़ अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो मैं यहीं फिनिश करती हूँ। मिलती हूँ एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए सर्दियों में अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखें। तब तक के लिए बाय बाय।